नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां दोस्तों, खर्राटे आना बंद हो जाएंगे अगर करेंगे आप ये दो योग जो हम आपको बता रहे हैं। खर्राटे आप लेते हैं और सोने में परेशानी दूसरे को होती है, खुद तो चैन से सोते हैं जबकि आपके साथ मौजूद व्यक्ति की नींद खराब हो जाती है। अगर आप भी सोते समय खर्राटे लेते हैं तो इस आदत में सुधार कीजिए। खर्राटे अक्सर हमारे नाक, मुंह और गले में श्वसन मार्ग छोटा होने के कारण भी आते हैं। इसके अलावा नाक में किसी तरह की तकलीफ होने के कारण भी खर्राटे आते हैं। जब सांस लेने में किसी तरह का अवरोध उत्पन्न होता है तो खर्राटे आने लगते हैं। कुछ लोगों में धूम्रपान करने, मोटापा और हाई ब्लड प्रेशर से पीड़ित व्यक्तियों को भी इसकी समस्या होती है। सबसे पहले तो योग से करें खर्राटे का समाधान। योग खर्राटे की समस्या से निजात दिलाने के लिए सबसे फायदेमंद है। जब तक व्यक्ति योग का अभ्यास करता है, योग के फायदे उस व्यक्ति में नजर आते हैं। यदि कोई व्यक्ति योग को बहुत लंबे समय तक अभ्यास करता है तो उसका रिजल्ट बहुत प्रभावी होता है। योग लंग की कार्य क्षमता को बढ़ाता है और हवा को पास करने के रास्ता हमेशा खुला रखता है, जिससे खर्राटे की समस्या कम होती है। खर्राटे की समस्या से निपटने के लिए आज हम आपको दो ऐसे योग के बारे में बता रहे हैं जिन्हें जानकर आप अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं खर्राटों से। सिंहासन। सिंहासन का अभ्यास करते वक्त हमारे शरीर का आकार सिंह के समान हो जाता है, इसलिए इसे सिंहासन नाम दिया गया है। इसे करने के लिए सबसे पहले वज्रासन की मुद्रा में बैठ जाएं। अपने दोनों हाथों को जमीन पर रखें और हाथों की उंगलियों को पीछे की ओर करके पैरों के बीच सीधा रखें। लंबी गहरी सांस लें और जीभ को बाहर की ओर निकाल लें। दोनों आंखों को खोलकर भूमध्य की ओर देखिए। मुख को यथासंभव खोल दें। जी हाँ, मुंह जितना खुल सके उसको खोल लें। उसके बाद श्वास को बाहर निकालते हुए सिंह की तरह दहाड़ें। इस क्रिया को दहाड़ के साथ 10 से 15 बार अभ्यास करें। यह आसन खर्राटे की समस्या से छुटकारा दिलाने में आपकी मदद करेगा। दूसरा है भ्रमरी प्राणायाम। भ्रमरी प्राणायाम को करते वक्त भंवरे जैसी गुंजन होती है, इसीलिए इसे भ्रमरी प्राणायाम कहा जाता है। इसे करने से मन शांत होता है। वहीं इसके नियमित अभ्यास से और भी बहुत से लाभ प्राप्त किए जा सकते हैं। इसे करने के लिए सबसे पहले सुखासन की मुद्रा में बैठ जाएं और अपने दोनों हाथों के अंगूठे से कानों को बंद करें। तर्जनी को सर पर रखें। बाकी बची हुई उंगलियों को आंखों पर रख लें। फिर श्वास को धीमी गति से गहरा खींचकर अंदर कुछ देर रोक कर रखें और फिर उसे धीरे धीरे आवाज करते हुए नाक के दोनों छिद्रों से निकालें। श्वास छोड़ते वक्त भौंरी जैसी आवाज निकालने की कोशिश करें। यह भी खर्राटों को दूर करने में आपकी मदद करता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए, जिसके सहारे आप अपने खर्राटे लेने की समस्या को दूर कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।